ये देख लो टॉम क्रूज की लैंड ही गिर रही है। अभी तो रुको, एक और आ रही है। अरे फीमेल आइसो स्पीड कूदना है, टेक ऑफ नहीं लेना है। और पहले शॉट में खिड़की के पास से कूदी और दूसरे शॉट में खिड़की तो वहाँ है पर आदर्श की झांटों में लिपटा परिवार तो यहाँ है। मेक्स नो सेंस। ये खली के गांड बराबर पतंग कहाँ से आ गई? और बाकी घर वाले सोच रहे हैं स्क्रिप्ट में था, स्क्रिप्ट तो थी ही नहीं।